डॉक्टर किटन बिल्ली जो अपने क्लिनिक में जानवरों की मदद करती थी, एक दिन एक नन्ही गिलहरी दांत दर्द के साथ आई और डॉक्टर किटन ने प्यार से उसका इलाज किया। फिर डॉक्टर किटन ने छोटे टेडी बियर उसके घाव पर एक रंगीन पट्टी लगाई। दिन के अंत में एक छोटी नीली चिड़िया भी अपनी चोट लेकर आई। डॉक्टर किटन ने उसका इलाज किया, दिन भर छोटे दोस्तों की मदद करके। डॉक्टर किटन